ये देखो आज उसको प्यार कर रहा है, वैसे मार मार के उसकी आत्मा निकाल देता है। भाई मेरे को घर में इतना रेसिज्म फील होता है, इसको दूर हटाऊंगा। चिट्टू जरा मेरे को प्यार करियो। देखो कितना कुत्ते का बच्चा है साले, वैसे पूरे दिन उसको मारता रहता है, जब मन करे तब बजा दिया, और आज उस पर प्यार आ रहा है, और भाई को तो कभी भी काट रहा है। कितना बदतमीज हो गया चिट्टू, तू तेरे से ये उम्मीद नहीं थी मेरे को। मुझे पता है मेरे पे इंसानों की बू आती है, तभी तो मेरे से प्यार नहीं करता। साले बड़ा रेसिस्ट है तू। तेरे को मैंने बचपन से अपने बेटे की तरह इतनी प्यार से पाला, ये सोच के तू मेरे को थोड़ा तो प्यार करे, पर इतना बेशरम इंसान है, अभी भी मेरे को काट रहा है। कैसा कुत्ते का बच्चा है तू।